गुड इवनिंग। सो हमारे पास एक कार आई है स्कोडा सुपर्ब TSI इंजन। और बाकी इस कार में जो प्रॉब्लम हो रही थी, एक तो इसके ACM में दिक्कत थी, ACM इसको शॉर्ट हो गया था जो कि रिपेयर करा दिया है अभी। बाकी हमने इसका फ्यूज़ बॉक्स ओपन किया है, इसमें जो फॉल्ट देखा है ये जल गया है फ्यूज़ बॉक्स इसका। सो अभी हम इसको भी अच्छे से रिपेयर करेंगे, पहले हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम दूसरा लेंगे सेकेंड हैंड में। पानी गया हुआ आप देख सकते हैं इसमें, कंडीशन है इसकी, ये इसकी लोकेशन है। बाकी अभी हमने खोला हुआ है।